अस्सलाम वालेकुम आदिल भाई। वालेकुम सलाम भाई। तो आदिल भाई, आपका बकरेबाजी में ये फर्स्ट ईयर है ना? जी हाँ कितने बकरे लाए हो अभी तक आपने? जी, अल्हम्दुलिल्लाह 17-18 बकरे बड़े हो गए थे। बड़े बकरे जो मतलब 100 किलो के ऊपर है। अच्छा, 17-18 बकरे आप बड़े ला रहे हो जी हाँ। और छोटे बकरे भी कुछ ला रहे हो? छोटे बकरे की पट्टी रहेगी भाई, मगर मेरा कौन सा पेट है का मतलब बड़े बकरों का ही है। कौन से बड़े बकरे कितने सब कितने केजी के ऊपर बकरे हैं? भाई ये आपके सामने ये जो भी है ऐसा तो नहीं, मतलब जो बोलना है वो तोल सकता है, समझ रहे? अच्छा। तो तोल के देने को भी रेडी है। अच्छा, मतलब मैं ऑलमोस्ट मैं बोलूँगा 120, 115 मतलब 115 और 120 के अप्रोक्स ही होगी। उससे छोटे बकरे तो मेरे पास है नहीं फिलहाल। मतलब टोटल जो भी बकरे आपके पास मिनिमम 125 है? हाँ 125 kg, 120 kg ऐसा है। अच्छा अच्छा, ऐसे है। तो अभी तक फिलहाल 6 बकरे आपके पास आ चुके हैं? जी हाँ, अभी कैसा है थोड़ा मसला चालू है ट्रेन वगैरह का। अच्छा अच्छा दोस्तों, देख सकते हो अभी फिलहाल तो 6 बकरे आए हैं आदिल भाई के बाड़े में। और इंशाल्लाह ये बकरे सारे अभी देवनार में आदिल भाई ये सब बकरे बेचोगे ना आप? जी हाँ, देवनार आ रहा है। देवनार में कोई बाड़ा फिक्स किया हो अभी आपने? जी अभी बात चालू है, इंशाल्लाह घास वाले बाड़े का या तो कुछ और। अच्छा, घास वाले बाड़े में लोगों का बाड़ा बांधोगे क्या? जी हाँ, हमारे भाई है वसीम भाई, वसीम मेहमान पहचानते रहेंगे आप। अच्छा हाँ, बस वो है तो फिर टेंशन नहीं हमें। तो कुछ सवालात थे भाई मेरे पूछने के, मैं पूछ सकता हूँ क्या आपसे? जी बोलिए। तो बहुत से लोगों का ये कहना है कि भाई बड़े बकरे हो या छोटे बकरे हो, कुर्बानी तो सब पे होती है। तो आपने जो सिर्फ ज़्यादा करके बड़े बकरे लाए आपने बेचने के लिए, तो क्या सोच के आपने ये बड़े बकरे मतलब लाए? कि जैसे कि लोगों का कहना है कि छोटे बकरे पे भी कुर्बानी होती है, तो लोग बड़े बकरे क्यों ले? जी कैसा है इनायत भाई, सिर्फ अपने अपने शौक की बात होती है। अच्छा, अभी देखा जाएगा तो देखो 2 दांत के ऊपर वाजिब है कुर्बानी। हाँ 2 दांत का बकरा हो गया तो आप उस पर कुर्बानी जायज़ कर सकते हो, मतलब जायज़ है। हाँ तो जरूरी नहीं है मैं बोलूँगा कि बड़े बकरे लो या छोटे बकरे लो, हाँ। बस अब तक तो शौक की बात है। ये मेरा शौक है तो मैं पूरा कर रहा हूँ जिसे। अच्छा अच्छा, मतलब आपका ये कहना है कि लोग पैसे नहीं देखते? वैसे कुर्बानी में कोई नहीं देखता, बस अपने शौक देखते हैं, जानवर की खूबसूरती देखते हैं, जानवर की हेल्थ देखते हैं। माशाल्लाह मतलब जानवर होना चाहिए, मतलब जितना मेरा मानना ऐसा है कि मैं तो एकदम ये टाइम देवनार में मेरा फर्स्ट ईयर है और इंशाल्लाह देखेंगे आगे के बारे में कि क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता। आगे तो किसी ने कुछ देखा नहीं है, मगर मेरे को जो भाव में आए हैं बकरे, अच्छा अच्छा ज़्यादा नहीं, मेरे को मतलब जो भी मिल जाए, मतलब मेरे को एक वाजिब भाव अपने कस्टमर को देना है। अच्छा कि अच्छा मेरा भी एक सपना था कि मैं भी मेरे घर में एक बड़ा सा बकरा लेके आऊँ, अच्छा। उसपे कुर्बानी करूँ, समझ रहे? आपका भी होगा, हर किसी का होता है भाई कि अच्छी से अच्छी कुर्बानी हम अपने घर में करें। अच्छा अच्छा। तो आदिल भाई, अभी मैं सुना कि आपके जो भाई है बड़े भाई मुज्जू, और आपने मतलब एक चीज़ डिसाइड किया है कि बकरे जब आप देवनार में लाओगे तो बकरों के साथ में आप कुछ चीज़ फ्री रखने वाले हो, तो ये सच है क्या झूठ है? भाई जैसे हम लोग अभी बिजनेस कर रहे हैं, हाँ तो बिजनेस ट्रेंड में आपको ये मालूम है कैसा क्या होता है क्या नहीं होता है। हाँ, तो हम लोग सोच रहे हैं कि मतलब कुछ सरप्राइज करें ऑडियंस को, कुछ मतलब अपने बारे में बताए, क्योंकि हमारा तो ये पहला साल है तो हमें कोई जानता नहीं, हम कोई बिग शॉट नहीं है, अच्छा। समझ रहे? तो दोस्तों मैं ये बता देना चाहता हूँ कि बकरा ईद के टाइम पे जब ये बकरे लाएंगे देवनार में अपने, तो बकरों के साथ में ये कुछ ना कुछ फ्री देने वाले हैं, जो कि आपको देवनार में देखने के लिए मिल जाएगा। ये अपने बैनर में वो चीज़ मेंशन करके रख देंगे, जो देवनार में आज तक कभी किसी ने नहीं किया। ये एक हिस्ट्री होगी भाई, कभी देवनार का ऐसा हुआ नहीं है। हाँ ये बात तो सही है भाई। देखो सब लोग हर साल एक ना एक चीज बोलते हैं, जो चीज रिपीटेड हुई है वो करते हुए आ रहे हैं। हाँ, मेरा मानना ऐसा है कि हमारा पहला साल है तो हम लोग उसको और अच्छे से करें, अच्छा अच्छा अच्छा। और हमारा देख के इंशाल्लाह कोई और भी करेगा, क्योंकि सब आपको मालूम है भाई देखा देखी होता है। हाँ तो हमारा कॉन्सेप्ट नया है इंशाल्लाह, तो हमारे को देख के इंशाल्लाह कोई नया अगले साल कोई और 2020 में कोई अलग कॉन्सेप्ट आएगा। बहुत अच्छे भाई, इसमें थोड़ा लोगों की भी हेल्प हो जाएगी कि अगर कुछ चीज़ फ्री देते हो आप, तो लोग ये भी सोचेंगे कि चलो बकरे के साथ में कुछ तो फ्री मिल रहा है, और शायद से लोग आपके पास आवे। और इंशाल्लाह भाई ये टाइम तो हमारा पहला साल था, अगले साल से और अच्छे तैयारी करके हम लोग आएंगे। ये टाइम थोड़ी तैयारी हमारी मतलब कैसा है, नए नए लोग हैं हम, तो वही हिसाब से थोड़ी शायद से हमें भी लग रही कहा ना कहा तो वीक है। भाई कितने बकरे जो आपके ये कितने रेंज में रखे हो आपने, कुछ प्राइस आपने डिसाइड किया है या देवनार में ही बताओगे? भाई मैं तो बस आपको यही बोलूंगा
कि हमें पैसे कमाने का इतना वो नहीं है। अच्छा। बस लोगों के लिए बैठे हैं या लोगों का शौक पूरा करने आए हैं हम। अच्छा। इससे पहले भी आपने इंटरव्यू लिया था मेरा, तो मैंने आपको हाँ, यही हाँ। बात बोला था हाँ। कि भाई जो इंसान बकरे परचेस नहीं कर पाते, हाँ। तो उसको शौक है, वो शौक बराबर अपने पूरा नहीं कर पाते, तो वो हिसाब के लिए हम लोग ने कैसा एक रिजनेबल रेट, जैसे आप सुल्तान का पकड़ लो, अभी ये 115 kg के प्लस ही होगा भाई। अच्छा, ये जो बकरा है ये 115 जी हाँ। kg प्लस है। जी हाँ। अच्छा। 115 किलो के ऊपर ही होगा, मैं हाँ। तोल के बोल सकता हूँ आपको। अच्छा। बोल के नहीं भाई, हाँ। तोल लो, अच्छा। समझ रहे? उसके बाद में उसकी माशाल्लाह उसकी हाइट कुछ 40-41 हाइट रहेगी। और उसका एग्रेसिवनेस तो आप देख ही रहे हो, मतलब मेरे सिवा उसको कोई नहीं पकड़ सकता, बाजू में किसी को आने नहीं। ये हमारे पास है इंडिया का बिगेस्ट हंसा। अच्छा, ये जो है इंडिया का सबसे बड़ा इंडिया हंस का है। बिगेस्ट हंसा हमारे पास है। ये हमारा इंडिया का बिगेस्ट हंसा है। तो शुक्रिया आदिल भाई, मैं दुआ करता हूँ कि देवनार में आपके जो सारे बकरे हैं बिक जाए और इंशाल्लाह लोगों को पसंद आवे। आप जो भी आइडिया लाने वाले हो कि बकरों के साथ में कुछ फ्री, वो लोगों को बहुत पसंद आवे और लोग आपको ढूंढ ढूंढ के आए। तो आप इसमें आपका एक बार नंबर दे दो, ताकि अगर देवनार में कोई लोग आए आपके बकरे देखने या बाड़ा देखने, तो वो आपको कम से कम कॉल करके ये बाड़ा नंबर पूछ ले। नंबर दे दो आप एक बार। 766 766 76 71 71 97। 97। दोस्तों, ये आदिल भाई का नंबर है। जैसे अगर आपको देवनार में देखने आना है बकरे या खरीदने आना है, तो आप आदिल भाई को कॉल करके डिटेल पूछ सकते हो कि भाई आपका बाड़ा किधर है, बकरे कहाँ रखे हुए, तो आदिल भाई आपको बता देंगे। हाँ, बोलो ना भाई। अभी जैसे हम लोग एंटोफिल में रहते हैं, हाँ। तो एंटोफिल में ये बकरे 1-2 तारीख तक हमारे पास अवेलेबल है। हाँ। अगर किसी को देवनार से बाहर के भारी खरीदी करना है, हाँ। तो वो यहाँ आके ले सकता है। और तो ये देवनार में एंटोफिल में कहाँ पे आना है, जरा एड्रेस बता देंगे। ये हमारे एसएमडी रोड सेज में दरगाह का नाम तो आपने सुने रहेंगे। हाँ। एसएमडी रोड है, नियर पोस्ट ऑफिस, ट्रांसिट कैंप, एंटोफिल बंगालीपुरा। अच्छा, एंटोफिल बंगालीपुरा में। जी हाँ। आरिफ भाई का ऑफिस पूछोगे ना, मेरे बड़े भाई है, अच्छा। उनका नाम बोलोगे तो कोई भी आपको लेके आ जाएगा। हाँ, दोस्तों, ये आरिफ भाई का ऑफिस है। ये बाड़े के बराबर बगल में लग के आरिफ भाई का ऑफिस है। आप आरिफ भाई के ऑफिस के पास आके भी देख सकते हो। अगर किसी को देवनार से पहला यहीं पे लेना है बकरे, तो यहाँ पे भी आके ले सकते हो। मैंने आदिल भाई का नंबर वीडियो में दे दिया हूँ और मैं स्क्रीन में भी आदिल भाई का नंबर दे दूंगा आपको। आप आदिल भाई को कॉल करके आ सकते हो। बहुत बहुत शुक्रिया आदिल भाई, अरे भाई, आपने डिटेल दिया और इंशाल्लाह मैं दुआ करता हूँ कि आपके बकरे सारे बिक जाए। अल्लाह हाफिज़। इंशाल्लाह।